स्वागत है दोस्तों गिरनार के जंगल में। और मैं चल रहा हूँ अभी साइकिल से इस जंगल में। और ये मेरी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा खतरनाक रास्ता होने वाला है, क्योंकि मैं अभी जंगल में करीब मैं पीछे से, अब मेरे देखिए कच्चा कच्चा रास्ता है, और इधर से मैं अभी करीब 2 या 2.5 किलोमीटर चल के आया हूँ। और मैं जितना अंदर जा रहा हूँ जंगल उतना घना होता जा रहा है। और कुछ आवाज़ आ रही है यार पीछे से, पता नहीं क्या है। तो इस जंगल में मैं फॉरेस्ट की परमिशन के बिना नहीं आ पाता था। अगर मैं बाहर से जाता तो मुझे बहुत 100 किलोमीटर करीब घूम के जाना पड़ता। अभी मुझे 14 किलोमीटर, देखिए यही वाला रास्ता मुझे पार करना है। और चलो आपको जंगल का व्यू दिखाता हूँ। मोर म- हाँ, मोर मोर भी चहक रहा है, आवाज़ कर रहा है, तो ऐसा लग रहा पता नहीं क्या है। ये देखिए ये खड़ी है मेरी साइकिल, और ये देखिए कितना घना जंगल है। और मैं जितना अंदर जा रहा हूँ उतना जंगल बहुत घना होता जा रहा है। और डर भी है इस चीज़ का, क्योंकि इस जंगल में जंगली जानवर बहुत है। सामने में जहाँ जिस आश्रम में रुका था उसके पीछे कल एक छोटा तालाब बना हुआ है, तो वहाँ पे भी शेर जो है, टाइगर पानी पीने आया था। वो मैं वीडियो में कैप्चर तो नहीं कर पाया। ये जंगल के जस्ट बाहर ही एक आश्रम है, उधर ही मैं रुका था। और ये इसका जंगल का व्यू देखिए भाई। चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं यार, क्योंकि 14 किलोमीटर अभी मुझे चलना है इस जंगल में। 2 किलोमीटर करीब मैं चला हूँ। तो दोस्तों सेकंड चेक पोस्ट पे मुझे रोक लिया है, और ये खड़ी मेरी साइकिल। अब देख रहा हूँ यहाँ से वापस तो जाने से रहा, क्योंकि जंगल में मैं भी 3 से 4 किलोमीटर चल चुका हूँ। अब वापस जाऊँगा और फिर उधर से घूम के जाऊँगा। तो मुझे जो मैं कल शाम तक सोमनाथ पहुँचने वाला हूँ, तो अगर मैं घूम के जाऊँगा तो मुझे 4 या 5 दिन तो और एक्स्ट्रा लग जाएंगे। तो अब देखता हूँ कुछ अगर लोडिंग गाड़ी मिले तो यहाँ से करीब 7-8 किलोमीटर और जंगल बचा है, तो इतना जो है फिर अब किसी गाड़ी में अपना वाहन रखेंगे और आगे बढ़ेंगे, या तो फिर वापस जाएंगे। दो ही रास्ते हैं, या तो वापस जाओ या तो किसी गाड़ी में अपनी साइकिल को रखो और 7-8 किलोमीटर का जो अभी जंगल बचा है इसको पार करो। क्योंकि ये एक बहुत मीडियम जंगल तो मैंने आपको दिखाया बाहर, वो तो मीडियम था, डेंजर तो अब है। तो यहाँ फॉरेस्ट ने मुझे रोक लिया है और मैं यहाँ बैठा हूँ अभी। इधर मेरी साइकिल खड़ी है, इधर फॉरेस्ट का ऑफिस। तो दोस्तों फॉरेस्ट वालों ने मुझे रोक लिया था वहाँ पे। मैं करीब 1.5 घंटा या 1.5 या 2 घंटा में बैठा। उसके बाद में ये भाई साहब हमें मिले, वहाँ से गुजर रहे थे। इनको भी सासनगिर जाना था, और मुझे भी सासनगिर, जो जंगल को जस्ट पार करेंगे तो सासनगिर आएगा। ये वैसे गिर इस फॉरेस्ट का नाम ही गिर है, गिर फॉरेस्ट। तो ये भाई साहब अभी हमें मिले, तो मैंने वहीं फॉरेस्ट वालों ने मेरी बात कराई इनसे, तो बोले हाँ ठीक है, ये अभी गाड़ी में इनको सामान डलवा दो इनका, और हम साथ में इनको लेके निकल जाएंगे। तो फ़िलहाल तो मैं इस पिकअप में हूँ, और इसी में मेरा सामान और साइकिल सारी रखी हुई है। और ये देखिए इतना ख़तरनाक जंगल है। जंगल तो मैंने बहुत देखे, मैं भी एमपी से हूँ। एमपी में बहुत बड़े बड़े जंगल है, लेकिन इस जैसा जंगल तो मैंने नहीं देखा। और दूसरी सबसे डेंजरस बात ये है कि मुझे लग रहा था कि आगे कहीं जाके पक्का रोड आएगा, लेकिन भाई पूरे जंगल में सिर्फ कच्चा ही कच्चा रोड है। पक्का रोड तो देखने को ही नहीं मिल रहा। मतलब 20 किलोमीटर, 15 या 20 किलोमीटर का कुछ ये फॉरेस्ट है, जिसमें से 10 किलोमीटर तो आपको सिर्फ़ और सिर्फ कच्चा रास्ता पार करना है। तो ये अभी जंगलों में मैं चल रहा हूँ, और कितना घना है ये आप देख सकते हो। और एक और चीज़ ये मैं बता दूँ आपको कि लोग इस जंगल में जंगल सफारी करने आते हैं, और मेरी तो फ्री में सफारी हो रही है, क्योंकि ये जो पिकअप हमें मिली है लोडिंग, इसमें मैं पीछे खड़ा हूँ, बस
सफारी में भी यही आनंद है और इसी में भी यही आनंद है। हालांकि जंगली जानवर तो थोड़ा अंदर जाएंगे तभी देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि इस रोड पे मेन रोड अभी इससे गाड़ियाँ चलती है तो शायद इधर जानवर नहीं आते होंगे। बाकी तो आप देख ही रहे हो। और अच्छा भी है कि मुझे फॉरेस्ट वालों ने रोक लिया, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि अंदर का इतना ख़तरनाक जंगल हो सकता है। तो भाई कभी कभी अगर कोई बोले तो उनकी बात मान लेनी चाहिए। मैं तो उनसे कह रहा था कि नहीं सर मैं पार कर जाऊंगा, मैं निकल जाऊंगा, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया। वहाँ पे जो आर्मी वाले भी थे उन्होंने मना कर दिया कि नहीं आप नहीं जा सकते, उधर अंदर बहुत से हादसे ऐसे हो चुके हैं। तो जो जानवर है वो जो टू व्हीलर बाइक से जो चलते हैं उन पे भी हमला कई बार यहाँ पे हो चुका है। तो इस वजह से उन्होंने मुझे मना कर दिया था और मैं बिल्कुल भी रिस्क न लेते हुए अभी इस पिकअप में चल रहा हूँ। एकदम वीराना है यार, बिल्कुल वीराना। और ये एकदम नेक्स्ट लेवल का जो मेरा ज़िंदगी का एक्सपीरियंस है। और सबसे डेंजर भी यही है, क्योंकि मैं जो पीछे साइकिल से अपनी चल के आया तो वो मैं 5-6 किलोमीटर करीब साइकिल को मैं धक्का के लाया, वो भी बहुत डेंजर एरिया था। तो बस दोस्तों ये थी इस जंगल की अपडेट। और आप अगर कभी भी इधर आते हैं तो मेरा तो एक ही कहना रहेगा कि आप सुबह 7 बजे के बाद और शाम में 5 बजे के पहले इस जंगल को पार कर जाए, क्योंकि और वैसे तो इस टाइम के पहले जो है फॉरेस्ट वाले भी आपको परमिशन नहीं देंगे कि आप अंदर से जा पाओ। तो एक ज़िंदगी का नया एक्सपीरियंस है मेरे लिए। और आप भी अगर कुछ नया एक्सपीरियंस लेना चाहते हो तो बिल्कुल इस फॉरेस्ट में आइए। यहाँ पे जंगल सफारी भी अवेलेबल है। मैं तो अभी मुझे तो सफारी का आनंद इसी पिकअप में ही हो रहा है, तो मुझे सफारी लेने की ज़रूरत नहीं है। और आगे अभी गिरनार करके एक शहर आएगा, वहाँ पे मैं इस गाड़ी से उतर के फिर अपना ट्रैक चालू करूँगा सोमनाथ के लिए। और अभी सोमनाथ तो काफ़ी दूर है, यहाँ से शायद शाम तक पहुँच पाऊँगा या नहीं कुछ कंफर्म कह नहीं सकता। लेकिन इस जंगल में सफारी का आनंद एक नेक्स्ट लेवल का है बॉस। तो और मैं तो सभी से एक ही चीज़ कहूँगा कि भाई कोई अगर आपको मना करे कि आप ये काम ना करें तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि आज से मैं भी अगर कोई भी जंगल या फॉरेस्ट हो, मुझे कोई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाला बंदा अगर यदि कहता है कि आप बिना किसी परमिशन के अंदर नहीं जा सकते या किसी बिना सेफ्टी के आप अंदर नहीं जा सकते, तो मैं बिल्कुल भी नहीं जाऊँगा। क्योंकि ये जो मेरा एक्सपीरियंस है इसे देख के मैं ये भी कह सकता हूँ कि दुनिया में बहुत डेंजर जंगल और फॉरेस्ट हो सकते हैं और कभी भी कुछ भी हादसे आपके साथ हो सकते हैं। तो क्योंकि ये जंगल जो है आप खुद ही देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना घना और कितना डेंजर है। अभी हम आ गए पक्के रोड पे। यहाँ से हमें रोड साफ़ और क्लीन मिला है, लेकिन जंगल उतना ही घना है और ख़तरा फिर भी उतना ही बना है। तो अभी हम यहाँ तो नहीं उतरेंगे, आगे चलते हैं। थोड़ा आगे चल के फिर जहाँ हमें थोड़ा सेफ़ महसूस होगा, जो अगला चेक पोस्ट आएगा उस चेक पोस्ट पे हम उतर जाएंगे और वहाँ से फिर अपनी साइकिल लेके हम आगे बढ़ेंगे। तो ये रहा दोस्तों आज का जंगल का सफ़र। गिरनार फॉरेस्ट है ये, गिरनार फॉरेस्ट, ये उसका मेन गेट है। अब देखिए बहुत ही शानदार बना हुआ। और ये जो तो दोस्तों गिर शासन जो देखिए गिर नेशनल पार्क में हूँ। मेरे पीछे आप देख रहे हो गिर नेशनल पार्क, और अभी मैं इसको पार करके आया हूँ। बहुत ही भयानक और घना जंगल। देखिए पीछे पूरा फॉरेस्ट का पूरा वार्निंग लगा हुआ है जगह जगह पे कि शेर वाला एरिया है, शेर वाला एरिया है। यहाँ पे लगभग सारे जंगली जानवर इसमें है, इस फॉरेस्ट में, और बहुत ही घना और बहुत ही बड़ा जंगल है। तो अभी चलो मैं इसको पार कर चुका हूँ। अब सोमनाथ हो सकता है कोशिश करूँगा कि आज शाम तक पहुँच जाऊँ, फिर देखते हैं जहाँ तक भी पहुँच पाए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें
तो चलो मिलते हैं अगले एडवेंचर में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय श्री महाकाल।